हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद है सब आप अच्छे से होंगे। तो आज हमें अर्बन कंपनी से कस्टमर ने बुलाया अलमारी फिट करने के लिए। तो ये अलमारी पूरी डिसमेंटल रखी हुई थी, हमने इसको अच्छे से असेंबल कर दिया है। और उनके यहाँ मैंने ये ड्रेसिंग का काम भी करवाया था, टीवी यूनिट भी लगवाया था मैंने। तो आप लोग वीडियो देखिए और बताइए कि वीडियो कैसा लगा। और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ऐसे ही आपको अच्छे इंटीरियर वीडियो दिखाते रहेंगे। तो ये देख सकते हैं ये अलमीरा कितनी खूबसूरत लग रही है। और ये पूरे पार्ट में थी, हमने सारा पार्ट